तो आप भी अपनी वीडियो को आकर्षक और मनोरंजक बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं आपकी वीडियो में साउंड लगा के आपकी वीडियो बहुत अच्छी हो जाए, तो आपको ये साउंड मिलेंगे कहाँ से? आज ही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। तो मोबाइल की स्क्रीन चालू कर देता हूँ। तो सबसे पहले आपको चलना होगा क्रोम पर। तो मैंने क्रोम ओपन कर लिया है। क्रोम में अब आपको जैसा म्यूजिक डाउनलोड करना है वो सर्च कर देंगे। जैसे मुझे मान लीजिए फनी साउंड डाउनलोड करना है, तो मैं फनी साउंड लिख देता हूँ, फनी साउंड। तो जो पहली वेबसाइट है इस पे क्लिक कर देंगे। तो मैं सुना देता हूँ आपको ये साउंड। तो सुन सकते हैं आप, और सुना देता हूँ। और ये तीर के चिन्ह पे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और सुना देता हूं मैं आपको। अब मैं आपको सुना देता हूं ड्रामेटिक। तो जो पहली वेबसाइट ओपन हुई है उस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद मैं सुना देता हूं आपको एक बार ये साउंड। चलिए और सुना देता हूं मैं आपको अब इसके बाद सैड साउंड। तो यहाँ हम ड्रामेटिक की जगह क्या कर देंगे, सैड लिख देंगे। तो यहाँ आपको लिखना होगा सैड और सर्च कर देंगे। तो पहली वेबसाइट को फिर से ओपन कर लेंगे। तो सुनाता हूं मैं आपको पहला साउंड, ये सुन सकते हैं। दूसरा साउंड, तीसरा साउंड, और आप इसे तीर के चिन्ह पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप ऐसे ही अपनी वीडियो में इन साउंडों को लगाकर अपनी वीडियो को आकर्षक बना सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।